हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू इन्फॉर्मेशन फॉर विजुअली इम्पेयर्ड यूट्यूब चैनल। हमारे इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी को मिलती हैं फुल्ली एक्सेसिबल टॉक बैक के साथ टेक्नोलॉजी, जॉब अलर्ट से संबंधित नई अपडेट्स। इन नई अपडेट्स को पाने के लिए चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और पास में बने बेल आइकन को प्रेस करके कीजिए ऑल पे सेट, ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियो की सबसे पहले अपडेट। तो कंटिन्यू वॉचिंग इंफॉर्मेशन फॉर विजुअली इम्पेयर्ड यूट्यूब चैनल। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपने अपने घरों में स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो का टाइटल भी आप पढ़ के समझ गए होंगे कि आज का वीडियो हमारा किस टॉपिक पे होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आज का वीडियो जो होने वाला है वो भी बहुत यूनिक होने वाला है। और जिन लोगों का SSC CHSL स्किल टेस्ट है, जिनका 1 जुलाई को यानी जो टाइपिंग टेस्ट देने जा रहे हैं, उनके लिए खासकर ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। इसीलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है, जिनका भी SSC CHSL 2020 का स्किल टेस्ट 1 जुलाई को है, जिसके कि एडमिट कार्ड भी आ गए हैं, जिस पे मैंने वीडियो भी बनाया था। उम्मीद करता हूँ कि वो वीडियो भी आपने देख लिया होगा कि एडमिट कार्ड को कैसे डाउनलोड करना है। वो वीडियो ऑलरेडी चैनल पे अपलोड हो चुका है, ठीक है। तो आज की वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे टाइपिंग से रिलेटेड आपके कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं वहाँ पे, और कुछ इंपॉर्टेंट गाइडलाइन है। आपकी राइटर गाइडलाइन इसमें कौन से लगने वाली है, आप अपना कौन सा स्क्राइब लेके इसमें जा सकते हैं, किन किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, सारी जानकारी हम 1 बाय 1 यहाँ पे जो इनकी इंस्ट्रक्शंस हैं उनको पढ़ेंगे, एक एक चीज़ को समझेंगे, हिंदी में भी पढ़ेंगे और इंग्लिश में भी पढ़ेंगे, ठीक है। इसीलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपका भी SSC CHSL 2020 का स्किल टेस्ट है 1 जुलाई को, तो आपको ये वीडियो पूरा देखना ही है। यदि आपका नहीं है फिर भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं, तो जिन भी आपका साथियों का है उन तक इस वीडियो को पहुँचाएँ, ताकि हर एक विजुअली इम्पेयर्ड तक ये वीडियो पहुँच सके, ताकि उनकी हेल्प हो सके, ठीक है। अब चाहे वो किसी भी रीजन से हो, किसी भी शहर से हो, किसी भी राज्य से हो, हर जगह पे ये सेम जो कंडीशन है वो आपका जो है मैंडेटरी है, यही अलाउ होगा, यही चीज़ वहाँ पे इम्प्लीमेंट होगी, ठीक है। तो उससे पहले दोस्तों मैं बता दूं, अगर आपने मेरा वो वाला वीडियो नहीं देखा है जिसमें मैंने बताया है कि SSC MTS 2021 का स्टेटस यहाँ पे SSC MTS 2021 का जो स्टेटस यहाँ पे आउट हो चुका है दिल्ली रीजन का, नॉर्दर्न रीजन का, जिसमें दिल्ली, उत्तराखंड और राजस्थान आते हैं। तो आपने अगर अभी तक भी वो वीडियो नहीं देखा तो जाके देख लीजिए। SSC MTS का आपको स्टेटस कैसे चेक करना है, एडमिट कार्ड आपको किस तरीके से डाउनलोड करना है, एडमिट कार्ड आपको MTS का कब मिलेगा, सारी जानकारी मैंने उस वीडियो में बता रखी है। तो उस वीडियो को भी जाके देख ले, चैनल पे ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। SSC CHSL का एडमिट कार्ड वाला भी अपलोड हो रखा है और SSC MTS स्टेटस और एडमिट कार्ड वाला भी अपलोड हो रखा है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आज के टॉपिक की तरफ हम चलते हैं। उससे पहले मैं बता दूं दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और पहली बार आए हैं तो कृपया हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर डबल टैप करके, और पास में जो नोटिफिकेशन बेल आइकन दिया है उसको डबल टैप करके ऑल पे जरूर सेट करें, ठीक है। मैं ऐसा इसलिए बोलता हूं दोस्तों क्योंकि हमारा चैनल स्पेशली फॉर PWD विजुअली इम्पेयर्ड के लिए बना है और उन्हीं के लिए काम करता है। किसी भी सेक्टर में कोई गवर्नमेंट जॉब आती है, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो, स्टेट गवर्नमेंट हो, किसी भी डिपार्टमेंट की हो, ESIC, DRDO, रेलवे, या फिर IBPS, RRB PO क्लर्क, SBI PO क्लर्क, या फिर आपका कोई भी बैंकिंग सेक्टर है, IDVI है ना, SSC, तो जितने भी डिपार्टमेंट्स होते हैं सबकी जो वैकेंसीज आती हैं उसमें विजुअली इम्पेयर्ड की कितनी सीट्स हैं, राइटर गाइडलाइन कौन सी लगेगी, एडमिट कार्ड कब आएगा, आंसर सीट कब आएगी, और उसके अलावा आपका रिजल्ट कब आएगा, रिजल्ट डेट क्या रहेगी, सारी जानकारी हमारे चैनल पे टाइम टू टाइम यहाँ पे दी जाती है, ठीक है। तो फटाफट से नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपका एक लाइक हमें ये बताता है कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है, ठीक है। तो फटाफट से लाइक का बटन दबा दो। चलिए बिना देरी के अब हम टॉपिक की तरफ चलते हैं और मैं आपको उस PDF पे लेके चलता हूँ जो स्पेशली इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे दी गई हैं SSC CHSL 2020 स्किल टेस्ट वालों के लिए, ठीक है। टाइपिंग टेस्ट में आपको किन किन बातों का यहाँ पे ध्यान रखना है और आपकी राइटर गाइडलाइन क्या होने वाली है। तो उससे पहले इस वीडियो को शेयर भी अवश्य करें, ठीक है। तो चलिए मैं आपको PDF पे लेके चलता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने इंस्ट्रक्शंस को डाउनलोड करके रखा है पहले से, ठीक है। तो यहाँ पे PDF मेरे सामने आ चुकी है। Important instructions for CHSLE skill test 2020 1.pdf 800 open इस पे हम डबल टैप करते हैं, ओपन विद में हम इसको ड्राइव में खोल लेंगे। Drive PDF viewer Drive page 9 of 10
तो जैसे ही दोस्तों हम इसको यहाँ पे ड्राइव में खोलेंगे, यहाँ पे इसका 1 बाय 1 हम हर एक पेज को यहाँ पे पढ़ेंगे, उसको हिंदी में भी हम यहाँ पे देखेंगे दोस्तों और इंग्लिश में भी देखेंगे, ठीक है। तो 1 मिनट आप लोग इसको बड़े ध्यान से सुनिएगा, आप सभी से रिक्वेस्ट है, ताकि बीच में कोई भी दिक्कत ना हो, आपको कोई भी चीज़ समझने में कोई भी परेशानी ना हो, ठीक है। तो 1 मिनट के लिए मैं अपना जो मेरी नेट कनेक्टिविटी है वो आई थिंक मिस हो गई है, तो चलिए मैं एक बार नेट कनेक्टिविटी अपनी यहाँ पे सेट कर लेता हूँ। बस मुझे 1 मिनट दे दीजिए आप। Notification shade Wi-Fi off comma button on. Wi-Fi on comma assess underscore back. तो चलिए दोस्तों फाइनली यहाँ पे नेट कनेक्टिविटी हमारी आ चुकी है वापस से। तो देखिए जो दोस्तों इसका फ्रंट पेज है, पहले हम उसको रीड करते हैं, ठीक है। तो ये देखिए बड़े ध्यान से सुनिएगा, पहले इंग्लिश में रीड करते हैं इसको। General instructions for the candidates. Please also see instruction for CHSL 2020 skill test. 1. The candidates are advised to reach center as per the time slot indicated against reporting/entry time in the admit card. 2. Gates will be closed strictly at entry closing time. Candidates should note that no candidate will be allowed entry after the entry closing time in any circumstance or due to any reason. 3. Candidates should invariably bring the following at the time of reporting for the examination. A. Admission certificate. B. 2 copies of their latest colored passport size photograph, 3 centimeters x 3.5 centimeters. C. At least 1 valid photo bearing identity proof in original with clear photograph. Eligible photo identity proofs such as 1. Passport. 2. Aadhaar card/printout of the Aadhaar. 3. Driving license. 4. Service ID card issued to employees by Central Gov/State Gov/Sus. 5. ID card issued by university/college/school. 6. Voter's ID card. 7. PAN card. 8. Ex-serviceman discharge book issued by Ministry of Defense. 9. Any other photo identity proof issued by Central Gov/State Gov. D. If the photo identity card does not contain the complete date of birth, then the candidate must carry an additional original document having the date of birth as printed on the admission certificate, e.g. admit card/pass certificate/marks sheet of 10th class issued only by CBSE/X/state boards, birth certificate, category certificate, etc. issued only by Central Gov/State Gov/Sus. In case of a mismatch in the date of birth mentioned in the admission certificate and photo ID proof/the certificate brought in support of date of birth, the candidate will not be allowed to appear in the examination. E. Face mask. F. Hand sanitizer, small bottle. G. Transparent water bottle. H. Printout of COVID-19 self-declaration form provided with the admission certificate. 4. No candidate will be allowed to leave the examination lab before the completion of the examination time for any reason without permission from the exam functionaries. Once a candidate leaves the lab without the permission of the exam functionaries, he or she shall not be allowed to re-enter the examination lab and his or her candidature shall be cancelled. 5. Candidates shall be permitted to appear in the exam only at the venue as specified in the admission certificate. 6. Candidates are advised to visit the exam venue at least 1 day in advance so that they can reach the examination venue on the date of exam and time. 7. Candidates must ensure that they do not appear in the examination more than once. Otherwise, candidature of such candidates would be cancelled and appropriate action will be taken against them. 8. Prohibited items such as watches, books, pens, paper chits, magazines, electronic gadgets, mobile phones, Bluetooth devices, headphones, pen/buttonhole/spy cameras, scanner, calculator, storage devices, etc. are strictly not allowed in the examination lab. If any such item is found in the possession of a candidate in the examination lab, his or her candidature is liable to be cancelled, and legal/criminal proceedings could be initiated against him or her. He or she would also be liable to be debarred from appearing in future examinations of the Commission, as per extant rules. 9. Candidates should avoid wearing items like nose pins, bracelets, earrings, charms, kadas, etc. In case religion/customs require candidates to wear specific attire, the frisking may take more time, and therefore candidates should report at the venue of examination early. 10. Candidates are advised not to bring bags and prohibited items into the examination venue. In case they bring any such item, they would have to make their own arrangements for safe custody of such items. The Commission will not be liable to make any arrangement for safe custody of any such item. 11. All exam labs are under video surveillance. 12. Electronic watch timer will be available on the computer screen allotted to candidates. तो दोस्तों ये तो इसका फर्स्ट पेज था जो हमने पूरा रीड किया, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने बेसिक चीज़ें बताई हैं कि आपको क्या क्या एग्जाम में लेके जाना है, किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, क्या क्या नहीं लेके जाना है, ठीक है। अब दूसरे पेज में देख लेते हैं यहाँ पे क्या है दोस्तों। दूसरे पेज को रीड करने के बाद इन दोनों ही पेज को एक बार हम हिंदी में भी देखेंगे, ठीक है। Page 2 of 10, 13. Candidates should ensure that they do not indulge in any unfair means and shall also not talk to each other after commencement of the exam and during its entire duration. 14. Candidates shall have to undergo the process of contactless frisking through handheld metal detector, HHMD. 15. Candidate must strictly abide by the instructions given by the exam functionaries, center supervisor/invigilator, etc. 16.
Candidates should ensure that they provide clear left thumb impression, LTI, certification statement in their running handwriting and signature on Commission's copy of admission certificate, taking necessary precautions against COVID-19. 17. If any candidate is found obstructing the conduct of the examination or creating disturbances at the examination venue, his or her candidature shall be summarily cancelled. Such candidate shall also be liable to be debarred from future examinations of the Commission, and legal/criminal proceedings could be initiated against him or her. It may be noted that no re-examination would be conducted if it is found that the examination was disrupted on account of instigation by the candidates. 18. If the examination does not commence at the scheduled time, or is interrupted midway due to any technical snag, or for any other reason, candidates should follow the instructions of the exam functionaries. They may have to wait patiently till the issue is suitably addressed and resolved. The Commission would take an appropriate action and decision in the matter which would be final, and would be binding on candidates in case the exam could not be completed. 19. In case of disruption of examination for any reason such as major/minor technical snag, or slow speed of server/breakdown of server, etc., candidates will not lose the examination time to which they are entitled. 20. Candidates are advised to report to the concerned regional office/commission in case they notice any irregularity during conduct of examination. The identity of such candidates will be kept confidential. 21. If any candidate is found in an inebriated state, that candidate will not be allowed entry to the venue. 22. In case of any doubt or clarification, the candidates are advised to contact the concerned regional office of the Commission personally, or through the helpline numbers as indicated in the admission certificate. Candidature of candidates is purely provisional. It is advised that candidates should satisfy themselves that they fulfill all the eligibility conditions. If at any stage it is found that a candidate does not fulfill any of the eligibility conditions, his or her candidature shall be cancelled. तो दोस्तों यहाँ पे दूसरा पेज भी हमने इसका रीड किया, तो इन दोनों पेज में यही समझ आ रहा है कि इसकी टर्म्स एंड कंडीशन काफ़ी स्ट्रिक्टनेस वाली है और बिल्कुल सही भी है दोस्तों। चलिए अब हम इसको हिंदी में रीड करते हैं ताकि जिसको इंग्लिश में प्रॉब्लम है वो हिंदी में भी अच्छे से इसको पढ़ सके, ठीक है। तो चलिए मैं इसको पहले यहाँ पे पहले पेज को कॉपी करता हूँ, उसके बाद दूसरे पेज को भी कॉपी कर लेता हूँ। चलिए दोनों पेज को कॉपी किया, अब हम चलेंगे गूगल ट्रांसलेट में। अब इसको यहाँ पे पेस्ट करेंगे जो हमने कॉपी किया है और फिर हम इसको हिंदी में रीड करेंगे। तो यहाँ पे हमने इसको पेस्ट कर दिया है। तो चलिए दोस्तों अब इसको हिंदी में पढ़ते हैं, बड़े ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। जब ये इंस्ट्रक्शंस खत्म हो जाएंगी तब मैं आपसे आगे की जानकारी साझा करूंगा, ठीक है। आप पहले इसको ध्यान से पढ़िए। उम्मीदवारों के लिए सामान्य निर्देश, कृपया CHSIL 2020 स्किल टेस्ट के लिए निर्देश भी देखें। 1. उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे रिपोर्टिंग प्रवेश के सामने दर्शाए गए समय स्लॉट के अनुसार केंद्र पर पहुंचे। एडमिट कार्ड में समय 2. प्रवेश बंद होने के समय गेट सख्ती से बंद रहेंगे। उम्मीदवार ध्यान दें कि कोई भी उम्मीदवार किसी भी परिस्थिति में या किसी भी कारण से प्रवेश बंद होने के समय के बाद प्रवेश की अनुमति। 3. उम्मीदवारों को परीक्षा के लिए रिपोर्टिंग के समय निम्नलिखित को अनिवार्य रूप से लाना चाहिए। A. प्रवेश प्रमाण पत्र। B. उनके नवीनतम रंगीन पासपोर्ट आकार के फोटोग्राफ की 2 प्रतियां। 3 सेमी X3.5 सेमी C. स्पष्ट फोटो के साथ मूल में कम से कम एक वैध फोटो युक्त पहचान प्रमाण, पात्र फोटो पहचान प्रमाण जैसे 1. पासपोर्ट। 2. आधार कार्ड का प्रिंट आउट आधार। 3. ड्राइविंग लाइसेंस। 4. केंद्र द्वारा कर्मचारियों को जारी सेवा ID कार्ड, सरकार, राज्य सरकार, सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम। 5. विश्वविद्यालय, महाविद्यालय, विद्यालय द्वारा जारी पहचान पत्र। 6. मतदाता पहचान पत्र कार्ड। 7. पैन कार्ड। 8. रक्षा मंत्रालय द्वारा जारी भूतपूर्व सैनिक डिस्चार्ज बुक। 9. केंद्र सरकार, राज्य सरकार द्वारा जारी कोई अन्य फोटो पहचान प्रमाण। D. यदि फोटो पहचान पत्र में पूर्ण जन्म तिथि नहीं है तो उम्मीदवार को जन्म तिथि के साथ एक अतिरिक्त मूल दस्तावेज ले जाना चाहिए। प्रवेश प्रमाण पत्र जैसे प्रवेश पत्र, पास प्रमाण पत्र, अंक पत्र पर मुद्रित केवल CBSE ICSI राज्य बोर्डों द्वारा जारी 10वीं कक्षा, जन्म प्रमाण पत्र, श्रेणी प्रमाण पत्र आदि केवल केंद्र सरकार द्वारा जारी किया गया राज्य सरकार, सार्वजनिक क्षेत्र की इकाई ए के मामले में प्रवेश प्रमाण पत्र में उल्लिखित जन्म तिथि में बेमेल और फोटो ID प्रमाण जन्म तिथि के समर्थन में लाया गया प्रमाण पत्र। उम्मीदवार को परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं दी जाएगी। E. फेस मास्क। च. हैंड सैनिटाइजर, छोटी बोतल। छ. पारदर्शी पानी की बोतल। ज. प्रवेश के साथ प्रदान किए गए COVID-19 स्वघोषणा पत्र का प्रिंट आउट प्रमाण पत्र। 4. किसी भी अभ्यर्थी को परीक्षा पूर्ण होने से पूर्व परीक्षा प्रयोगशाला छोड़ने की अनुमति नहीं दी आएगी। परीक्षा अधिकारियों की अनुमति के बिना किसी भी कारण से समय एक बार एक उम्मीदवार छोड़ देता है प्रयोगशाला, परीक्षा अधिकारियों की अनुमति के बिना उसे फिर से प्रवेश करने की अनुमति नहीं दी जाएगी। परीक्षा प्रयोगशाला और उसकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। 5. उम्मीदवारों को परीक्षा में केवल उसी स्थान पर परीक्षा में बैठने की अनुमति दी जाएगी जैसा कि में निर्दिष्ट है प्रवेश प्रमाण पत्र। 6. उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे कम से कम एक दिन पहले परीक्षा स्थल पर जाएं ताकि वे पहुंच सकें समय पर परीक्षा की तारीख पर परीक्षा स्थल। 7. उम्मीदवारों को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि वे एक से अधिक बार परीक्षा में शामिल न हों, अन्यथा ऐसे उम्मीदवारों की उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी और
और उनके खिलाफ उचित कार्यवाही की जाएगी। उन्हें 8 प्रतिबंधित वस्तुएं जैसे घड़ियां, किताबें, पेन, पेपर चिट, मैगजीन, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स, मोबाइल फोन, ब्लूटूथ डिवाइस, हेडफोन, पेन बटनहोल, स्पाई कैमरा, स्कैनर, कैलकुलेटर, भंडारण उपकरण आदि परीक्षा प्रयोगशाला में सख्ती से अनुमति नहीं है। यदि ऐसी कोई वस्तु पाई जाती है परीक्षा प्रयोगशाला में, उम्मीदवार का कब्जा उसकी उम्मीदवारी रद्द करने के लिए उत्तरदायी है और उसके खिलाफ कानूनी आपराधिक कार्यवाही शुरू की जा सकती है। वह भी होने के लिए उत्तरदायी होगा। मौजूदा नियमों के अनुसार आयोग की भविष्य की परीक्षाओं में बैठने से वंचित उम्मीदवारों को नोच पिन, ब्रेसलेट, झुमके, चार्म, कड़ा आदि जैसी चीजें पहनने से बचना चाहिए। मामले धर्म रीति रिवाजों के लिए उम्मीदवारों को विशिष्ट पोशाक पहनने की आवश्यकता होती है। तलाशी में अधिक समय लग सकता है और इसलिए उम्मीदवारों को परीक्षा स्थल पर जल्दी रिपोर्ट करना चाहिए। 10 उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे परीक्षा स्थल में बैग और निषिद्ध वस्तुओं को न लाएं। यदि वे ऐसी कोई भी वस्तु लाते हैं, उन्हें सुरक्षित अभिरक्षा के लिए अपनी व्यवस्था स्वयं करनी होगी। ऐसी वस्तुएं आयोग किसी की भी सुरक्षित अभिरक्षा के लिए कोई व्यवस्था करने के लिए उत्तरदायी नहीं होगा। ऐसी वस्तु 11 सभी परीक्षा लैब वीडियो निगरानी में है। 12 उम्मीदवारों को आवंटित कंप्यूटर स्क्रीन पर इलेक्ट्रॉनिक घड़ी, टाइमर उपलब्ध होगी। 13 उम्मीदवार को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि वे किसी भी अनुचित साधन में लिप्त नहीं है और उनसे बात भी नहीं करेंगे एक दूसरे को परीक्षा शुरू होने के बाद और उसकी पूरी अवधि के दौरान। 14 उम्मीदवार को हैंडहेल्ड मेटल के माध्यम से कॉन्टैक्टलेस फ्रिस्किंग की प्रक्रिया से गुजरना होगा। डिटेक्टर HHMD 15 उम्मीदवार को परीक्षा पदाधिकारियों केंद्र द्वारा दिए गए निर्देशों का कड़ाई से पालन करना चाहिए। पर्यवेक्षक, निरीक्षक आदि। 16 उम्मीदवार को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि वे स्पष्ट बाएं अंगूठे का निशान LTI प्रमाणन प्रदान करते हैं। प्रवेश की आयोग की प्रति पर उनकी चल रही लिखावट और हस्ताक्षर में विवरण। कोविड-19 के खिलाफ आवश्यक सावधानी बरतते हुए प्रमाण पत्र। 17 यदि कोई उम्मीदवार परीक्षा के संचालन में बाधा डालता है या गड़बड़ी पैदा करता है परीक्षा स्थल, उसकी उम्मीदवारी सरसरी तौर पर रद्द कर दी जाएगी। ऐसा उम्मीदवार आयोग की भविष्य की परीक्षाओं और कानूनी अपराधी से वंचित किए जाने के लिए भी उत्तरदायी होंगे। उसके खिलाफ कार्यवाही शुरू की जा सकती है। यह ध्यान दिया जा सकता है कि कोई पुनः परीक्षा नहीं होगी आयोजित किया जाता है यदि यह पाया जाता है कि परीक्षा को उकसाने के कारण बाधित किया गया था। उम्मीदवार 18 यदि परीक्षा निर्धारित समय पर प्रारंभ नहीं होती है या किसी कारण से बीच में ही बाधित हो जाती है, तकनीकी खराबी या किसी अन्य कारण से, उम्मीदवारों को परीक्षा के निर्देशों का पालन करना चाहिए। पदाधिकारियों समस्या के उचित समाधान और समाधान होने तक उन्हें धैर्यपूर्वक प्रतीक्षा करनी पड़ सकती है। आयोग मामले में उचित कार्यवाही और निर्णय लेगा जो अंतिम होगा और परीक्षा पूरी नहीं होने की स्थिति में उम्मीदवारों पर बाध्यकारी होगा। 19 किसी भी कारण से परीक्षा में व्यवधान के मामले में जैसे कि बड़ी छोटी तकनीकी खराबी या धीमा सर्वर की गति, सर्वर के टूटने आदि के कारण उम्मीदवार परीक्षा का समय नहीं गंवाएंगे जिससे वे हकदार हैं। 20 उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि यदि वे नोटिस करते हैं तो संबंधित क्षेत्रीय कार्यालय आयोग को रिपोर्ट करें। परीक्षा के दौरान किसी प्रकार की अनियमितता, ऐसे उम्मीदवारों की पहचान रखी जाएगी। गुप्त 21 यदि कोई अभ्यर्थी शराब के नशे में पाया जाता है तो उसे कार्यक्रम स्थल में प्रवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी। 22 किसी भी संदेह या स्पष्टीकरण के मामले में उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे संबंधित क्षेत्रीय से संपर्क करें। आयोग का कार्यालय व्यक्तिगत रूप से या हेल्पलाइन नंबरों के माध्यम से, जैसा कि प्रवेश में दर्शाया गया है। प्रमाण पत्र उम्मीदवारों की उम्मीदवारी विशुद्ध रूप से अनंतिम है। यह सलाह दी जाती है कि उम्मीदवारों को संतुष्ट होना चाहिए स्वयं कि वे सभी पात्रता शर्तों को पूरा करते हैं। यदि किसी भी स्तर पर यह पाया जाता है कि उम्मीदवार पात्रता की किसी भी शर्त को पूरा नहीं करता है, उसकी उम्मीदवारी होगी रद्द। तो दोस्तों देखा आपने, 2 पेजेस को हमने यहाँ पे इंग्लिश में भी रीड किया और हिंदी में भी रीड किया, ठीक है। तो चलिए अब बाकी के पेजेस को हम देखते हैं और वीडियो को यहाँ तक भी देख रहे हो तो फटाफट से लाइक कर दो। अभी तक भी लाइक नहीं किया तो, क्योंकि इतनी मेहनत हम आप सभी के लिए ही करते हैं, ठीक है। तो फटाफट से लाइक कर दो। कोविड-19 से घोषणा पत्र तो जो ये तीसरा पेज है ये कोविड से रिलेटेड है, इसको हम नहीं पढ़ेंगे, ये समय खराब करेगा, ये तो आपको पता ही है क्या होता है। अब हम अगले पेज पे चलते हैं। अब यथार्थय के वलय सामाय वंदेश कृपया संयुक्त चमतर यवमक 10+2 2020 टंकन परीक्षा के वलय वंदेश भी एक है। ये पेज भी थोड़ा सा हमारे लिए काम का नहीं है क्योंकि इसमें जो इन्होंने हिंदी लिखी है वो बिल्कुल टूटी फूटी है, वो हिंदी सही से नहीं रीड कर रहा है, ठीक है। अगले पेज पे चलते हैं हम। Page 5 of 10. 10 अब यथार्थय को सलाह ही आती है कि परीक्षा केंद्र में बैग और ये ऊपर वाली जो इंग्लिश में लिखी थी वही इन्होंने हिंदी में भी दे रखी है, इसको छोड़ देंगे हम। Page 6 of important instruction to candidates. 1. The overall skill test of CHSL exam 2020 back. तो दोस्तों यहाँ पे टाइपिंग से रिलेटेड कुछ चीजें बताई हैं, इनको बड़े ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। पहले इसको हम इंग्लिश में रीड करते हैं, फिर इसको हिंदी में रीड करेंगे। Important instruction to candidates. 1. The overall skill test of CHSL exam 2020 will be conducted in following manner. Exam date -1 July 2022. No. Of key depressions exam structure normal canned. Duration with scribe. Passage reader. No. Of test English typing LDC/JSA and PA/SA 1750 mark 10 plus break 3 plus English typing LDC/JSA and PA/SA 10 plus self verification 3 min 26 min 31 min 1 English typing LDC/JSA and PA/SA plus test DO English 1750 plus 2000-2200 mark 10 plus break 3 plus English typing LDC/JSA and PA/SA 10 plus break 3 plus test DO 15 plus self verification 3 min 44 min 54 min
2 Hindi typing, LDC/JSA and PA/SA, 1500 Mach, 10, plus break, 3, plus Hindi typing, LDC/JSA and PA/SA, 10, plus self-verification, 3, min, 26 min 31 min. 1 Hindi typing, LDC/JSA and PA/SA, plus Desdio, English, 1500 plus, 2000-2200, Mach, 10, plus break, 3, plus Hindi typing, LDC/JSA and PA/SA, 10, plus break, 3, plus Desdio, 15, plus self-verification, 3, min, 44 min, 54 min, 2 total 1. Candidates are advised to carefully read the instructions given, in order to avoid disqualification, error and timely loss. After reading the instructions carefully, click on the checkbox to proceed. उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि अपात्रता, त्रुटि और समय की हानि से बचिए कि लले टदे अब गए। दोस्तों यहाँ पे जो इन्होंने बताया है वो इंस्ट्रक्शंस क्या है, देखिए बड़े ध्यान से आपने सुन भी लिया होगा कि जो आपकी जो टाइपिंग यहाँ पे होनी है, चाहे वो हिंदी में हो चाहे वो इंग्लिश में हो, ठीक है। अगर आप स्क्राइब यूज़ कर रहे हैं यानी आप PWD कैंडिडेट है और आप राइटर यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, तो जो नॉर्मल कैंडिडेट होते हैं उनको यहाँ पे 10 मिनट का समय दिया जाता है टाइपिंग के लिए, और जो स्क्राइब यूज़ करते हैं PWD कैंडिडेट होते हैं उनको यहाँ पे 15 मिनट का समय दिया जाता है। यानी आपको राइटर के साथ आपके 5 मिनट एक्स्ट्रा यहाँ पे मिलने वाले हैं, ठीक है। अगर तो आपने हिंदी मीडियम चूज़ किया अपनी टाइपिंग के लिए, वो आपके एडमिट कार्ड पे भी शो हो रखा है, तो आपको यहाँ पे करने हैं 1500 कैरेक्टर टाइप करने हैं, ठीक है, हिंदी में, ठीक है। अगर आपकी इंग्लिश मीडियम है तो आपको 1750 कैरेक्टर करने हैं विजुअली इम्पेयर्ड के लिए, ठीक है, क्योंकि हमारा जो इसमें सिलेक्शन होता है वो LDC में होता है, JSA में होता है और PS एक और है पोस्टल असिस्टेंट PA में, इसमें होता है, ठीक है। तो इन 3 चीज़ों के लिए हमारा जो टाइपिंग टेस्ट की रिक्वायरमेंट है वो यही है। बाकी की जो पोस्ट है उनकी टाइपिंग रिक्वायरमेंट थोड़ी अलग है, उसमें हमारा जो है विजुअल इम्पेयर्ड का नहीं होता है, मैंने तो अभी तक नहीं सुना है, ठीक है। इन 3 कैटेगरी में तो सुना है, LDC लोअर डिवीज़न क्लर्क हो गया, JSA हो गया, जूनियर सेक्रेटरी एसोसिएशन, जूनियर सेक्रेटरी ए से पता नहीं क्या है यहाँ पे, और जो दूसरा PA है वो है आपका पोस्टिंग असिस्टेंट, है ना, पोस्टल असिस्टेंट, ठीक है। तो ये 3 चीज़ें यहाँ पे होती हैं, तो इसको हम हिंदी में भी देख लेंगे। एक बार इसका अगला पेज देखते हैं, उसमें क्या है। कोरल करके इसका समाधान करा लिया होगा। वास्तविक एआईपिंग एसी ब्रेक एआईम के तुरंत बाद शुरू ये होगा। हिंदी में है, इसको छोड़ते हैं, थोड़ा आगे चलते हैं। 10 candidates will have to select the keyboard layout before starting of their test. यहाँ पे दोस्तों कीबोर्ड के बारे में थोड़ा सा बताया हुआ है, चलिए हम इसको भी एक बार रीड कर लेते हैं। 10 candidates will have to select the keyboard layout before starting of their test. However, keyboard layout can also be changed during the examination. उम्मीदवारों को PAC की शुरुआत से पहले कीबोर्ड लेआउट का चयन करना होगा। दोस्तों ये बीच में हिंदी और इंग्लिश मिक्स कर रहे हैं, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सिंपल इसमें यही है कि आपका जो कीबोर्ड का जो लेआउट है दोस्तों, वो आपका किस तरीके से रहेगा, HP डेल के जो कीबोर्ड होते हैं वैसा रहेगा, ठीक है। और हो सकता है आपको एसर का भी कीबोर्ड वहाँ पे मिल जाए देखने को। और दोस्तों जो आपको दिक्कत लगती है कीबोर्ड में, मैं आपको बता दूँ, जब आप अंदर जाएंगे तो ओवरऑल जो विजुअल इम्पेयर्ड है उनको 31 मिनट का ओवरऑल समय यहाँ पे मिलेगा, जिसमें होगा क्या, सबसे पहले 10 मिनट आपको मिलेंगे आपको मॉक टेस्ट के लिए। मतलब आपको एक डेमो दिया जाएगा कंप्यूटर पे, आप अपना कीबोर्ड चेक करो, आपके राइटर को बोलो माउस चेक करो सब कुछ ठीक से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, आप टाइपिंग करके देखो स्क्रीन पे टाइप हो रहा है कि नहीं हो रहा है। यदि 10 मिनट में आपको लग रहा है कि कोई प्रॉब्लम है तो आप इन्विजिलेटर को बोलिए, जो पीछे होते हैं वो आपका सही कर देंगे, चेंज कर देंगे, ठीक है। 10 मिनट का आपका ये डेमो हो गया। उसके बाद 3 मिनट के लिए आपको ब्रेक मिलेगा। उसके बाद जो आपकी टाइपिंग एक्चुअल टाइपिंग टेस्ट है वो 3 मिनट के बाद फिर से स्टार्ट हो जाएगा। वो आपका एक्चुअल रहेगा 15 मिनट का, उसमें आपको जम के टाइपिंग करनी है और टाइपिंग को क्वालिफाई करना है। उसके बाद 3 मिनट आपको फिर मिलेंगे। उस 3 मिनट में आपको सेल्फ वेरिफिकेशन करना है। वहाँ पर आपको आपकी मदर का नाम या कोई क्वेश्चन पूछेगा वो टाइप करके सबमिट करना है, वो आपको इन्विजिलेटर के द्वारा बता दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मेनली यही बताया गया है। अगला पेज देख लेते हैं। Page 9 of 10, scribe, passage reader. या अनत्ररक्त समय के लले पात्र उम्मीदवारों को एआईपिंग एसी और Desdio. में 5 से 5 लम्हे अनत्ररक्त तय जाएंगे। 16. There will also be a break of 3 minutes between mock/practice and the actual typing test only. Mock/practice. और दोस्तों यहाँ पे स्क्राइब से रिलेटेड कुछ बातें कही गई हैं, जिसे हम पैसेज रीडर भी बोलते हैं। यहाँ पे जो आपके पैसेज को रीड करेगा, जो स्क्रीन पे आता है। और टाइपिंग आपकी दोस्तों किस प्रकार से होगी वो मैं आपको बता दूं। टाइपिंग आपकी यहाँ पे ऑनलाइन होने वाली है। स्क्रीन पे आपको पैसेज दिया जाएगा, स्क्रीन पे ही देख के आपको यहाँ पे टाइप करना है। आपका राइटर जो है स्क्राइब है वो आपको स्क्रीन पर जो लिखा है वो बताएगा और आपको सिंपली कीबोर्ड में टाइप करना है। आपको वहाँ पर कोई भी NVDA या JAWS जैसा स्क्रीन रीडिंग सॉफ्टवेयर नहीं दिया जाएगा। आपको सिंपली नॉर्मल वे में टाइप करना है, जैसे एक नॉर्मल इंसान टाइप
करता है, ठीक है। और आपको 5 मिनट एक्स्ट्रा मिलेंगे, वो मैंने आपको बता ही दिया। 10 मिनट के साथ साथ 15 मिनट आपको यहाँ पे मिलेंगे। और दोस्तों मेनली कुछ यही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं यहाँ पे। और आपकी जो राइटर गाइडलाइन है उसमें 1 स्टेप बिलो वाली लगाई हुई है, मतलब कि आपको आपकी क्वालिफिकेशन के 1 स्टेप बिलो आपको राइटर लेके जाना है। सपोज आप पीजी हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट है आपका, तो आप ग्रेजुएशन का राइटर लेके जा सकते हैं। ओनली फॉर अगर आपने 12th किया हुआ है तो आप 11th का ले जाइएगा, ठीक है। उसको तो केवल और केवल रीड ही करना है। उम्मीदवारों को परीक्षा की सूचिया के आयुबिंद 2. में प्रोथामाव में स्वयं के Scribe. Passage reader. का तो पावर ये प्रस्तुत दोस्तों करेगा। यहाँ पे चीज़ें हैं, ठीक है। बीच में हिंदी और इंग्लिश मिक्स कर रखा है इन्होंने, इसलिए अच्छे से समझ नहीं आया। बट मेन चीज़ें मैंने आपको सारी यहाँ पे दोस्तों अपनी आवाज़ में अच्छे से समझा भी दी है और बता भी दी है, ठीक है। तो वीडियो थोड़ा सा लंबा ज़रूर हो गया, लेकिन हर एक चीज़ समझाना जरूरी था। तो राइटर गाइडलाइन से रिलेटेड, स्क्राइब से रिलेटेड, और आपका पैसेज रीडर से रिलेटेड, और टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड सारे डाउट मैंने यहाँ पे क्लियर कर दिए हैं। यदि फिर भी आपको कोई क्वेश्चन रहता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूँगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में दोस्तों सिर्फ इतना ही था। फिर से कहूँगा, चैनल पे पहली बार है तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें। पास में दिए गए नोटिफिकेशन बेल आइकन को डबल टैप करके ऑल पे सेट करें। वीडियो को यहाँ तक देख लिया है, पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। इस वीडियो को सभी विजुअली इम्पेयर्ड तक शेयर करें। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए।